نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق نمازی بھائیوں دوستوں بزرگوں اللہ رب العزت کا لاتعداد مرتبہ شکر کہ جس کی توفیق سے درس قرآن کی ان بابرکت گھڑیوں میں ہم سب حاضر ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات یہ برکت والی گھڑیاں ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ بنائے بڑا ہی اہم پیغام آج کے درس قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فلا تخشوهم واخشوني اولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ثانیاً حضور کی ساری امت کو یہ تعلیم ہے کہ یہود و نصارہ خانہ کعبہ کے قبلہ بننے پر جو طرح طرح کے سوالات اور اعتراضات کر رہے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ ان کی عقل کے مطابق بڑے واضح اور پختہ دلیلیں دینے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کی امت کو ارشاد فرمایا کہ اس معاملے میں ان سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے واخشوني صرف مجھ سے ڈرا کرو قرآن مجید میں متعدد مقامات پر اللہ تعالیٰ نے یہ بطور خاص تعلیم ارشاد فرمائی کہ وَإِيَّا فَرْحَبُونَ وَإِيَّا فَتَّقُونَ کہ صرف مجھ سے ہی ڈرا کرو اور یقیناً بندہ مومن اپنا ایمان تب ہی برقرار رکھ سکتا ہے اور اپنا ایمان تب ہی محفوظ رکھ سکتا ہے جب وہ اپنے دل سے اللہ کے علاوہ کا خوف نکال دے اللہ کے علاوہ کا خوف نکال دے جس دل میں اللہ کے علاوہ کا خوف بیٹھ جاتا ہے وہ دل اللہ کی معرفت اور نور سے محروم ہو جاتا ہے حضور داتا علی حجویری اور حضور شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی تعلیمات میں بھی یہ چیز بطور خاص ہے بلکہ شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو ایک مقام پر یہ فرمایا کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ کی محبت اور اس کی قربت کے اس کو درجے جلدی نصیب ہو جائے وہ اپنے دل سے دو چیزیں نکال دے ایک اللہ کے علاوہ کا خوف نکال دے اور دوسرا اپنے دل سے دنیا کی طمع اور لالچ نکال دے جس دل سے اللہ کے علاوہ کا خوف ختم ہو جائے گا اور دنیا کا بے جا حرص اور لالچ ختم ہو جائے گا اللہ اس دل میں اپنی معرفت کا نور پیدا فرما دے گا اور جب بندہ مومن اللہ سے ڈرنے والا ہوتا ہے اس کو انعام کیا ملتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اذا شکر جسد العبد من خشیت اللہ یتحاد ذنوبہ کما یتحاد الاوراق عن الشجر حضور فرماتے ہیں کہ جو بندہ اللہ کے خوف میں اللہ کے ڈر میں ایک مرتبہ کانپ جاتا ہے
अल्लाह उसके सारे गुनाह ऐसे माफ कर देता है, ऐसे खत्म कर देता है जैसे खिजान के मौसम में दरख्त के पत्ते खत्म हो जाते हैं। कितना बड़ा सवाल। और आज हम अगर ओवरऑल अपने ऊपर नजर डालें, हमारे दिलों में अल्लाह के अलावा बाकी सारे खौफ मौजूद हैं, अल्लाह का खौफ नहीं है, बाकी सब खौफ है। माशरे में बसने वाले वडेरों का खौफ है, चौधरियों का खौफ है, अफसरों का खौफ है, वो ऐसा ना कर ले, ये ऐसा ना कर ले, ठीक है, और वो सारे खौफ हैं। लेकिन अल्लाह के खौफ की वजह से हम अपने आप को जो है किसी गुनाह से पीछे नहीं हटाते। और जब अल्लाह का खौफ दिल में बस जाए तो फिर वो खौफ इतना कमाल वाला होता है कि अल्लाह उस दिल में जुर्रत और बहादुरी का नूर पैदा कर देता है। चाहे वो जंगल में हो, मंगल में हो, तो हमने फैसला करना है अपने लिए कि दुनिया से डर के रहना है या अल्लाह से डर के रहना है। और जो बंदा अल्लाह से डर के रहता है वही कामिल मोमिन बनता है। अल्लाह उसी दिल को अपनी मोहब्बत का नूर अता करता है, अपनी मार्फत का नूर अता करता है। और ये चीज उस वक्त माशरे में अमन का जरिया बनेगी जब हम अल्लाह के खौफ को अमली तौर पर हमारे अपने माशरे में रिवाज देंगे। अल्लाह का खौफ दिल में रखते हुए यतीम के माल पे कब्जा न करें, अल्लाह का खौफ दिल में रखते हुए बेटियों का हक न मारा करें, अल्लाह का खौफ दिल में रखते हुए किसी हराम की तरफ हाथ न बढ़ाए, अल्लाह का खौफ दिल में रखते हुए किसी छोटे को तकलीफ और अजियत न पहुंचाए, अल्लाह का खौफ रखते हुए हर गुनाह से अपने आप को बचाए, तो फिर वो दिल अल्लाह की मोहब्बत के लिए खास हो जाता है। इसलिए फरमाया फला तक्षो, उनसे न डरो, सिर्फ मुझसे डरो। और जो बंदा अपनी तमाम तर तवक्कुआत और तमाम तर घरों से अल्लाह की जात के साथ जोड़ देता है, उसके वहम और गुमान में भी नहीं होता, अल्लाह उसके लिए वो रास्ते बना देता है, वो आसानियां पैदा कर देता है कि वो खुद हैरान होता है कि मेरे लिए ये मामला हो कैसे किया। बस एक मतलब उसके लिए बनने की जरूरत है। और फिर फरमाया वाले उतीमा नेमती अलैकुम वलअल्लाकुम तहतदून, ऐ महबूब हमने आप पर अपनी नेमतें मुकम्मल कर दी हैं इसलिए कि तुम्हारी उम्मत जो है इससे हिदायत हासिल करे, यानी आपकी ख्वाहिश के मुताबिक खाना काबा किबला हो गया, अल्लाह के अहकाम नाज़िल हो गए। और ये इसलिए नहीं कि सिर्फ पढ़ लिया जाए बल्कि इनसे हिदायत हासिल की जाए। फिर फरमाया कमा अरसलना फीकुम रसूलना मिनकुम, फरमाया तुम्हारे अंदर मेरे रसूल आए और उन रसूलों को मैंने एक तालीमी सिलेबस दिया, एक पैकेज दिया, नसाब दिया। और उन रसूलों को क्या नसाब दिया अल्लाह ने, यतलू अलैकुम आयातिना, तुम्हारे ऊपर मेरी आयतें पढ़ पढ़ के सुनाते रहे, वह युज़क्कीकुम, और तुम्हें अंदर से सुथरा और उजला करते रहे, वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा, और तुम्हें किताब की तालीम और दनाई सिखाते रहे, वयुअल्लिमुकुम मा लम तकुनु तालमून, और तुम्हें वो बताते रहे जो तुम नहीं जानते थे। जो तुमने ये चार चीजें अल्लाह के नबी बतौर खास अल्लाह की मखलूक की तरफ लेके आए, अल्लाह की आयतों की तिलावत, अल्लाह की आयतों की तालीम, बंदर मोमिन के दिल का तज़किया और दलाई, ये चार चीजें अगर हमारे माशरे में बतौर नसाब और सिलेबस लागू हो जाए तो हमें फिर जो है वो तरक्की इज्जत मकाम जो है किसी और जगह ढूंढने की जरूरत ही ना पड़े, बल्कि यही चीजें हमें तरक्की के फिर मोराहे दिखा सकती हैं। आज हमारे यहाँ कुरान की तिलावत तो है लेकिन कुरान की तालीम सीखना, समझना, अल्लाह का कुरान क्या कह रहा है, हमसे क्या मुतालबा करता है, क्या डिमांड करता है, अल्लाह के अहकाम क्या है, क्या हलाल है, क्या हराम है, ये चीजें जब हम सीखना शुरू कर देंगे अल्लाह फिर शरीयत की बरकत से हमें अपनी मार्फत और मोहब्बत का नूर अता फरमाएगा। और फरमाया फस्कुरूनी अज़कुरकुम,
तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। कितना बड़ा अल्लाह का प्यार है अपने बंदों के साथ। फरमाया तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूंगा। और हदीस मुबारका में आता है कि जब बंदा मोमिन अल्लाह को फर्श पर बैठ के याद करता है, अल्लाह ताला उस बंदे को अर्श पे याद करता है। और जब बंदा अल्लाह को अल्लाह के बंदों में बैठ के याद करता है, अल्लाह उस बंदे को अपने फरिश्तों में बैठ के याद करता है। यानी जिस मजलिस में बंदा याद करता है, अल्लाह उससे बेहतर तरीके से उस बंदे को याद करता है। और जिक्र सिर्फ ये नहीं है कि मैं तस्बीह पकड़ ले और अल्लाह का करना शुरू कर दे, ला इलाहा इल्लल्लाह करना शुरू कर दे। जिक्र तालीम भी जिक्र है, कुरान को पढ़ना सीखना समझना ये भी अल्लाह का जिक्र है, हदीस शरीफ पढ़ना ये भी अल्लाह का जिक्र है। ठीक है, हत्ता के जिक्र की हकीकत अगर आप जानना चाहते हैं और उसको समझना चाहते हैं, तो जिक्र की हकीकत ये है कि बंदा मोमिन हर वक्त अगर रब को अपने दिमाग में बसा के रखता है, अपने ख्याल में रब को रखता है, तो वो ख्याल में रखने वाला हर वक्त अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहता है। ये जिक्र की हकीकत, यानी अल्लाह को हर लम्हा याद रखना। वो हजरत सुल्तान मुबल्लिग अहमद फरमाते हैं, जो दम काफिर सो दम काफिर, यानी जो लम्हा अल्लाह की याद के अलावा गुजर जाए, मैं उस लम्हे अपने आप को जो है मुसलमान नहीं समझता। तो बंदे मोमिन के ईमान का मेयार ये होना चाहिए कि हर लम्हा वो अल्लाह को याद करे। ये नहीं है कि इधर तो सुबह मस्जिद के कोने में बैठ के पांच तस्बीहें जिक्र की करें और मस्जिद की बाउंड्री से निकलते ही मतलब जुगा पकड़ लें। ये नहीं है कि इधर तस्बीह पे तस्बीह पढ़े और उधर जाके जो है लोगों को धोखा देना शुरू कर दे, तो फिर वो जिक्र न रहा, जिक्र नजर न रहा, अपनी तस्कीन का जरिया रहा। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा सफर फरमा रहे थे, रास्ते में एक आजड़ी से मुलाकात हो गई। दरख्त के साए के नीचे रेस्ट कर रहा था, बकरियों को बिठाया हुआ था। आपने उससे कहा कि बेटा मुझे प्यास लगी है, एक बकरी का दूध मुझे दे दो। वो अर्ज करता है, हुजूर ये बकरियां मेरी नहीं है, मैं इनका नौकर हूं और मालिक और है बकरियों का, उसकी इजाजत के बगैर मैं आपको दूध नहीं दे सकता। आपने फरमाया अच्छा इस तरह कर एक बकरी मुझे बेच दे। उसने कहा उसकी इजाजत के बगैर बेच भी नहीं सकता। आपने फरमाया मुझे बेच दे और उसको कहना कि जंगल का भेड़िया बकरी को खा गया है। यानी उस दौर में आम रिवाज होता था बकरियों को जंगल के शेर भेड़िये खा जाते थे। वो आजरी बकरियां चराने वाला जंगल में बैठा हुआ हजरत उमर फारूक से कहता है कि अगर आपके कहने पे अपने इस मालिक के सामने मैंने झूठ बोल लिया और चंद टक्कों का मालिक बन गया, तो फिर इस मालिक का एक और भी तो मालिक है, इस मालिक का और भी तो मालिक है, मैंने बिन आखिर मर के उस मालिक की बारगाह में पहुंचना है। अगर इसको मैं कह दूंगा कि बकरी को शेर खा गया, तो उस मालिक के आगे क्या जवाब दूंगा। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु बड़े हैरान हुए और आपने फरमाया तुझ जैसे जंगल में रहते हुए भी अल्लाह को अपनी याद में रखने वाले और अल्लाह का ऐसा जिक्र करने वाले अगर दुनिया में मौजूद रहेंगे, अल्लाह दुनिया को बरकत से भी भर देगा, इंसाफ से भी भर देगा और अल्लाह दुनिया से जरूर का खात्मा करवा देगा। और आज हम अगर बरकतों से महरूम है, जुल्मों का शिकार है, ज्यादतियों नाइंसाफियों का शिकार है, तो उसकी एक वजह यह है कि अल्लाह बतौर ख्याल और बतौर याद हमारे दिल और दिमाग में नहीं है। अल्लाह के साथ हमारा ताल्लुक जुज वक्ती नहीं होना चाहिए, कुल वक्ती होना चाहिए। हर मामले पे खुशी हो गमी हो सुबह हो शाम हो गुस्सा हो जलाल हो जमाल हो प्यार का माहौल हो, हर माहौल में जो है वो अल्लाह अगर याद रहे तो फिर वो बंदा मोमिन मोमिन से कामिल होता है। मुगलिया खानदान के आखिरी बादशाह जफर ने कहा था कि जफर
आदमी उसको न जानिएगा, खा कितना वो साहिब फहम हो सका। जफर आदमी उसको न जानिएगा, खा कितना वो साहिब फहम हो सका। फहम हो सका आपका मतलब है कितना मर्जी अकलमंद क्यों ना हो, कितना मर्जी अकलमंद क्यों ना हो, उसको आदमी न कहना। जफर आदमी उसको ना जानिएगा, खा कितना हो साहिब फहम हो सका, जिसे ऐश में याद खुदा ना रहे और तैश में खौफ खुदा ना रहे। यानी ऐश का माहौल है, खुशी का माहौल है, तो भी अल्लाह की याद में रहना जरूरी है, और अगर तैश का माहौल है तो फिर भी रब का खौफ करते हुए रब की याद में रहना जरूरी है। और जब जिक्र की ये कैफियत नसीब हो जाती है, अल्लाह फरमाता है कि तुम मुझे याद किया करो, मैं तुम्हारा रब तुम्हें याद करूंगा। और हदीस मुबारका में जिक्र की मजलिसों को जो है वो जन्नत की क्यारियों के साथ तशबीह दी गई है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब तुम जन्नत की क्यारियों के पास से गुजरा करो तो वहां से कुछ ना कुछ हासिल कर लिया करो। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह वो जन्नत की क्यारियां क्या है, आका करीम ने फरमाया कि जब मेरी उम्मत के लोग बैठकर अल्लाह के जिक्र के लिए मजलिस बात करते हैं, अल्लाह उस मजलिस को उस महफिल को जन्नत की क्यारी बना देता है। ये जो हम रोजाना की बुनियाद पर दरस कुरान की शक्ल में आयात कुरानियां की तबलीग और तफहीम सुनते करते हैं, ये भी जिक्र इलाही ही होता है, और इसमें बैठने वाला भी वो जन्नत की क्यारियों से अल्लाह की बरकतें और रहमतें हासिल करने वाला होता है। अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला हमें मरते दम तक इन बाबरकत निस्बतों के साथ, बाबरकत यादों के साथ और बाबरकत जिक्र के साथ जुड़े रहने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना।